आपके अर्धवार्षिक परीक्षा 2025-26 कक्षा 4 विषय हिंदी फुलवारी में एक प्रश्न आया है। प्रश्न नंबर 10 पंछी का पर्यायवाची शब्द है। इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन पग है, दूसरा ऑप्शन फूल है, तीसरा ऑप्शन क्या है, खग है, चौथा ऑप्शन कोई नहीं। इनमें में से आपको एक ऑप्शन चुनना है। उसमें कौन सा ऑप्शन सही है? कौन सा? हाँ, तीसरा ऑप्शन। चलिए, गुड।